ਅੱਜ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਗੀ घर ਵਿੱਚ आलू टिक्की किस तरह बनाई जाती है। चलो शुरू करिए। किस तरह बना सकते हैं, पहला आलूआं नूं उबाल लेना ते फिर उन्हां नूं आपां ठंडे पानी विच दी कढ के छिल लेना। इस तरह सारे आलू छिल ले। आलू तुसीं अपने परिवार की अकॉर्डिंग हिसाब रख लो, जिन्ना तुहाडा परिवार उहदे हिसाब नाल उबाल लो। किलो अद्धा किलो उहदे हिसाब नाल तुसीं उबाल लेंगे। मैं हुण आलू सारे इस तरह सारे आलू छिल लेने। आलूआं नूं उबाल के थोड़ा जिहा ठंडा कर लो। ये टिक्की बढ़िया बनती है। इस तरह सारे आलूआं नूं साफ करके हुण आपां आलूआं दा मटीरियल तैयार करना। इस तरह आलूआं नूं अच्छी तरह गुन्न लेना, आटे की तरह गुनना इन्हां इस तरह चंगी तरह गुनना वा। चंगी तरह गुन के प्रॉपर गुनना है चंगी तरह। इदां नहीं भी तुसीं इहदे विच कट्ठा छड्ड दो, कट्ठा नहीं छड्डना, चंगी तरह आलू गुनना। घर विच टिक्की बनाउणी बहुत आसान आ, कोई औखी नहीं, तुसीं बना सकते हो अपने घर विच आलू टिक्की। आटा चंगी तरह गुनना, क्योंकि आलू की टिक्की गोल बनाउणी हुंदी है, जिहदे आलू चंगी तरह गुनने पैंदे हैं। गुन ले पाउणा मटीरियल पाउणा वा। आ देखो, आ मैं पिट्ठी बनाई है, ये पिट्ठी है ते ये मसाले पाउणे इहदे विच। ये हैगी अपनी लाल मिर्च, नमक, काली मिर्च, धनिया पाउडर और चाट मसाला। अगर तुहाडे कोल मैगी मसाला हैगा तो तुसीं ये भी यूज कर सकते हो। ये हैगा अपना अरारोट का आटा, अरारोट, ठीक है। तो ये हैगी अपनी पिट्ठी। ये पिट्ठी आपां किस तरह बना सकते हैं, ये मैं तुहानूं दसदी हाँ। ये आपां अपने छोले दाल हुंदी दली हुई, उसनूं थोड़ा जिहा पानी दे विच 2-3 सीटियां लवा के पहला थोड़ा जिहा भिओं के रख देना, 10 मिनट भिओं के फिर इहनूं कुकर दे विच पा के सीटी लवा देनी है। 2-3 सीटी लवा के फिर कढ़ के थोड़ा जिहा इस तरह दब लेना, बाल ही नहीं भनना, दब लेना, भन लेना वा। छोलियां थोड़ा थोड़ा भनना, बाला नहीं भनना, दल फल जे कर लेने, ठीक है। तो ये आपां अपनी पिट्ठी बन गई, इहनूं तैयार करके एक साइड पर रख लेना, ठीक है। पहला आपां करना वा, आलू बन गए अपने, इहदे विच आपां अरारोट दा आटा पाउणा। आलूआं नूं गर्म कर उबाल के थोड़ा जिहा ठंडा जरूर करना, नहीं तो फिर अरारोट दा आटा बहुत ज़्यादा पऊगा। अरारोट का आटा तुसीं मल के देख लेना कितना कि यूज होगा। तुहाडे जिहड़े आलू होणगे उस हिसाब नाल आलूआं दे हिसाब नाल करना। इन्हां थोड़ा जिहा ठंडा कर लिओ आलूआं नूं उबाल के। जे तुसीं गर्म गर्म दे विच पाओगे तां फिर ये ज़्यादा हो जांदे आ पतले, तो फिर अरारोट का आटा ज़्यादा पैंदा, तो फिर तेल भी बहुत ज़्यादा पींदियां ने टिक्कियां। तुसीं इस तरह मल लेना। आ देखो हुण मैं इन्हां चंगी तरह अरारोट का आटा पा के आलूआं नूं गुन लिया। गुन के इस तरह देखो इन्हां दा रंग भी चेंज हो गया, तो इन्हूं गुन के इस तरह रख लेना, ठीक है। गुन हुण आपां करनी पिट्ठी तैयार। हुण आपां करनी पिट्ठी तैयार। इहदे विच आपां हरी मिर्च बरीक बरीक कट के पा लेनी, इस तरह। हुण कल्ली टिक्की आलूआं दी वधिया नहीं लगदी, पिट्ठी जरूरी हुंदी है, पिट्ठी थोड़ी जी पा लो फिर टेस्टी बन जांदा। ये हम आप पाने ये धनिया पाउडर, 1 चमच धनिया पाउडर, अद्धा चमच काली मिर्च, तुसीं अपने स्वाद अनुसार पा लो जिद्दां खाने हो। हरी मिर्च भी तुसीं अपने स्वाद अनुसार पा सकते हो, नमक भी अपने स्वाद अनुसार, लाल मिर्च भी अपने स्वाद अनुसार जिन्नी तुसीं खाने हो।
चाट मसाला वाला नहीं पाना, हिसाब नहीं पाना, ठीक है। ये सारे मसाले आप पा ले। हुण आप पाउण लगे हाँ मैगी मसाला। जेकर तुहाडे कोल मैगी मसाला है तो तुसीं पा सकदे हो, कोई जरूरी नहीं भी आप मैगी मसाला जरूरी पाना। जे है तो पा लो, घरे नहीं है तो आ सारा मटीरियल यही पा के तुसीं बना सकते हैं। इस तरह पिट्ठी बन गई अपनी। एक चमचा मैगी मसाला पा लो, इन्हों इस तरह कर, ठीक है। पिट्ठी तैयार करनी है आप। हरी मिर्च तुसीं आपके स्वाद अनुसार पा सकते हो, जिन्ना तुहाडे परिवार खांदा, घट वध जिन्ना भी तुहाडे जीवन पा लो, ठीक। ये होगी अपनी पिट्ठी तैयार। आप एक साइड पर ला के रख देंगे। हुण आपां टिक्की बनाउण वास्ते जे रिफाइंड डाल लो, जे तुहाडे कोल घ्यो भी डाल सकदे हो। इदां रिफाइंड डाल लेना, इन्हूं थोड़ा जिहा गर्म होण देना जब तक आपां टिक्की तैयार करदे हां। इस तरह टिक्की गोल कर लेना, करना है इस तरह करना करके आप इस तरह पिट्ठी करनी। तो बंद कर देना, ठीक है। ये बंद करके इस तरह टिक्की तुसीं बड्डी जां हुण मैं 2 टिक्कियां बना लईआं ने। इन्हां नूं हुण मैं तुहानूं तैयार करके दिखाऊंगी। इस तरह तवे दा तेल गर्म हो गया, इहदे उत्ते तुसीं माड़ा जिहा आलू सुੱਟ के दे सकदे हो। गया तैयार हो गया। हुण इहदे विच आपां टिक्की रखनी है। जे तुहाडा हत्थ जलन तो डर है तो तुसीं चमचे दे उत्ते रख के रख सकदे हो। थोड़ा घी डाल दो। हुण इस तरह इसके उत्ते थोड़ा थोड़ा घ्यो पा दो, ठीक है। गैस नूं बाहला गर्म नहीं करना, ज़्यादा नहीं तेज, थोड़ा जिहा मीडियम ही रखना, ठीक है। हुण आपां एकदम नहीं भी बाहली सड़ गई उदों थल्लणी है, थल देनी, ठीक है। गैस गर्म कर देंगे तो फिर टिक्की स्वाद नहीं बननी, बिचों कच्ची जी रह जानी। मीडियम ना ही बड़ा लो हो, ना ही बड़ा तेज हो। इस तरह टिक्की बनाना आप। इस तरह टिक्की नूं थोड़ा थोड़ा दबना वा, फिर टिक्की नूं इदां दबना, साइड चेंज कर देनी है। ये जिन्ना चिर ब्राउन नहीं ना होंगी उन्ना चिर इहनूं ऑफ करना बनाना। इस तरह ही आप सारियां टिक्कियां बना लेनियां जिस तरह आप बनाइयां ने। देखो हुण अपनियां 2 टिक्कियां बन के तैयार हो गई ने। इस तरह ही आप बाकी दी टिक्कियां 2 टिक्कियां अपनियां बन के तैयार हो चुकी ने। हुण आप इस तरह ही दूजियां सारियां टिक्कियां बना लैनियां ने। ते हुण मैं तुहानूं इहदे नाल जो चटनी बनदी है वो सिखाउणी किस तरह। हुण मैं तुहानूं घर विच चटनी बनाउणा दसदी किस तरह बनाउणी है। आ इमली अपनी 100 ग्राम, इहनूं भिओं के थोड़ा जिहा रख लेना, इहनूं इस तरह मसल लेना गुड्डे इस तरह। आप भुन लेना इस तरह छाननी दे विच।
ਅੱਧਾ ਕੱਪ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤੇ ਗੈਸ ਔਨ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਗੈਸ ਔਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੜ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, 1 ਡਲੀ ਗੁੜ, ਜਿਵੇਂ 100 ਗ੍ਰਾਮ ਗੁੜ ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਜਿੰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਚਟਨੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗੁੜ ਲੈ ਲਓ। ਗੁੜ ਪਾ ਲਿਆ। ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਹਿਲਾਵਾਂਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿਲਾ ਕੇ नीचे लगना चाहिए है, इस तरह हिलाना। हुण गुड़ अपना नरम हो गया, सॉफ्ट हो गया गुड़। हुण आपां इहदे विच जिहड़ा अपना इमली का पानी आ ये पा देना इस तरह। इस तरह पानी पा देना। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਬਾਲ ਲੈਣਾ। ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਚਟਣੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਲੀ ਆ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ 1 ਕੱਪ ਇਮਲੀ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਅੱਧਾ ਰਹਿ ਜਾਊਗਾ ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਾਲੇ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਲੀ ਮਿਰਚ, ਨਮਕ और रंग डाल के फिर अपा अपनी चटनी तैयार होगी। हुण आपां इहदे विच नमक डाल देना, आधा चमच नमक, आधा चमच काली मिर्च, थोड़ी जी लाल मिर्च, बिल्कुल थोड़ी जी लाल मिर्च नहीं, ज़्यादा नहीं, थोड़ी जी लाल मिर्च, चमचे का चौथे हिस्से तो भी घट। तो आपां थोड़ा जिहा फूड रंग पाना इस तरह, चटनी नूं रंग देना। तो हुण आपां इहनूं थोड़ा जिहा वाला आउण देंगे। जदों इहदी झग जी खत्म हो जाऊगी तो चटनी अपनी तैयार। आ देखो चटनी हुण अपनी पूरी गाढ़ी हो चुकी है, चटनी अपनी रेडी है। हुण आपां इहनूं सर्व कर सकते हैं, तैयार ने। तो हुण आपां सर्व करना टिक्की नूं किस तरह करना, की डालना है मैं तुहानूं दसदी। चटनी बनाई है वो इहदे उपर डाल देनी इस तरह। ठीक है, इस तरह डाल देनी ते दही डाल देना। दही नूं थोड़ा जिहा फेंट लेना, फेंट के डालना तो टेस्टी होगा। ऊपर मूली कतर के कद्दूकस करके मूली पा देनी। फिर उसके ऊपर थोड़ा सा दही और चटनी। तुहाडे घर हरी चटनी है वो भी तुसीं डाल सकते हो, हरी चटनी जे तुसीं हरी चटनी की शौकीन है ना, हरी चटनी भी डाल सकते हो। अपनी हुण टिक्की बन के तैयार। तुसीं इस तरह अपने घर में टिक्की बना के खा सकते हो। इस मैं इस चैनल पर नवीं हूँ। जेकर तुहानूं मेरी वीडियो वधिया लगी तो लाइक और शेयर और सबसक्राइब करना। तो मेरे वल्लों तुहानूं मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।